Good morning to all. Ganesh festival is beginning today and onwards. Om Shri Ganeshaya Namah. PM Shri Narendra Modi has called Poshan Maha in September 2019 as a drive to combat malnutrition in the country and bring back the traditional Indian diet. Let us all participate in National Nutrition Mission. NIOS, National Institute of Open Schooling, under the dynamic chairmanship of Professor Shibi Sharma, is working towards providing better health and education to communities at large in different ways. Our Honorable Director Academics, Dr. R.K. Singh, has pushed the button for neuronutrition to help people to reduce mental stress in current life for health and well-being. Hence, our topic is decided: nutrition for reducing mental health. I am Dr. Anjana Agarwal, on behalf of NIS, is hosting the show with our expert on the topic, Ms. Ritika Samdar. Welcome, madam. Shri S.K. Prasad, Director, Capacity Building, along with his whole media unit, has made our audience and spectators throughout the country to watch our guest speaker, Ms. Ritika Samdar. Heartfelt welcome to the madam and our audience. Currently, Ms. Ritika Samdar is working as Regional Head, Department of Clinical Nutrition and Dietetics at Max Healthcare, New Delhi, with the experience of more than 25 years in hospitals. When I was going through her biodata, I kept on scrolling pages after pages that gave me insight the renowned personality. She is hovering over Google, YouTube, and with full of talks and presentation. Besides her command in every detailed aspects of nutrition, she has been trained in California for sports nutrition and in Houston, USA in bariatric nutrition. She is a senior member of various committees as advisory board in different committees in India, be it an Indian Dietetic Association. She is working as Joint Secretary, Delhi Chapter. In FSI, she is working for Eat Right India in Moment. She is course director for many courses, be it a weight management, diabetes, and many other diseases. She has won various awards from college onwards, workplaces, etc. So I once again welcome. Thank you so Ms. Ritika Samdar. So I request you to start the and help the people to reduce their mental stress. Thank you so much, Dr. Anjana, for those kind words. A very, very warm welcome to all of you and a very good afternoon to all of you. From today, in fact, we start with the National Nutrition Month. In fact, all these years we were doing National Nutrition Week, but this year onwards, it will be actually the National Nutrition Month. So that's how important the nutrition has become in all of our life, right? And as decided, we are going to talk about mental health. So, I just thought before we actually get into question answer sessions and all, let us just think about the brain. The brain is a very, very important organ, right? And it is always on 24/7. Whether you are thinking, whether you are sleeping, whether you are running about, whether you are in the office, remember, there is one part of your body which is always on, and that is your brain. And I'm sure any part of the body which is working would require some amount of fuel for its efficiency. And that is where we require the importance, or we call the importance of food. So food is the most important fuel for the brain, right? And I think today we are going to discuss about the importance of food in the brain and specifically its role in mental health. So again, sadly but truly, in fact, while I was, discussing with Dr. Anjana ma'am, and of course, I was going through all the data, what I surprisingly saw was that 7.5% of the Indian population, according to WHO, has some or the other kind of mental disorders. So that's a huge number of people who are actually undergoing this mental distress.
And of course, there will be multiple reasons for that, be it the genetic factor, be it a stress in your office, your workplace, the kind of lifestyle. But again, 20 to 25% of this problem can actually be settled if you start concentrating or probably look into the kind of diet you are eating. So that's very, very important. And that's the reason I'm here today. I'll be discussing about the mental health and its importance and how we can actually have a better mental health for the entire nation as a whole by just looking into the kind of lifestyle we are leading, by improving the kind of food we are eating. And of course, I'll be happy to take on questions as and when they come in. Yes. Right? And because the people are signaling me, that so I'll announce the toll-free number, those who are watching from other side, toll-free number of NIS, you can call on that 1-800-180-2543. I repeat, 1-800-180-2543. And the email, you can also do vagda@nios.ac.in. So you can call or mail, and you can directly, our expert is here, you can, the people sitting here also can ask the question. Madam, I want to ask, when you are saying the brain is working 24 hours, which is the crucial nutrient or food which is required throughout the day, 24/7? Yeah. So again, there is no one particular nutrient which we require for the brain to work. So when we say the brain needs a constant supply of fuel, so we are talking about all the important nutrients. So we need a good source of complex carbohydrates. Yes. Jise hum anaj kehte hain, wo bahut zaruri hai because that is the best source of glucose, jo aapko energy dega aapke brain ko kaam karne ke liye. Similarly, we need good fat. Now, incidentally, aaj kal ke zamane mein, everybody, the moment you start talking about fat, people, get a little skeptical aur wo fat nahi lete hain. But remember, 75% of your brain cell is nothing but fat. So, aapko fat lena hai, lekin kis tarah ka fat lena hai, wo bahut important hai. So, we're going to discuss about it, which is called the healthy fat. Similarly, proteins are very, very important. Jo bhi aapke neurotransmitter hai, jisse aapki signaling jati hai brain mein, that is all made up with amino acids. That means aapko good quality of proteins bhi lena hai. So, carbohydrates, fats and proteins, ye aapke macronutrients hai, jo aapko bahut zaruri hai aapke healthy brain ke liye. लेकिन इन सब को एक्टिव रहने के लिए और इन सब को काम करने के लिए आपको माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है और वो हमें मिलता है विटामिन्स और मिनरल्स. ऑफ कोर्स देयर आर स्पेसिफिक विटामिन्स एंड मिनरल्स जो ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बट वो आपको लेना बहुत ज़रूरी है. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, जिसे आजकल हम सबसे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट कहते हैं, वो है पानी या फ्लूइड या वाटर. सो रिमेंबर, अगर आप अपने आप को हेल्दी रखना चाहते हैं, मेंटली अलर्ट रखना चाहते हैं, fluid becomes a very, very integral part of your diet. Agar aap dehydrated hain, kam pani peete hain, remember, hamesha aap dizzy rahenge, mental alertness aapki kam rahegi, aapki thinking ability kam hogi. So, in totality, it is not just one food, but it's an amalgamation of all the food jo aapko heart, brain health ke liye. So, I think the people who are listening and watching you can really understand all six major nutrients are essential in everyday lives, not once or twice in a week or day. So, ma'am, you just tell us that you have said that water, the people, instead of water, whenever they are feeling dizzy, they finding the solace in tea or coffee. What is the difference in these two? Yes. The many people are asking me that also. Right. I would like to hear from you. So, sabse pehle to hame kitna fluid lena chahiye. So, that's very, very important. Remember, it is actually a fixed figure. And in fact, you should all know the fluid intake jo aapke body ke hisaab se lena chahiye. So, ideally, we say it's about 40 to 50 ml per kg ideal body weight. So, for example, if somebody is weighing around 60 kgs, would require somewhere between 1800 to 2 liters. Matlab, yes. 1800 to 2 liter ke kareeb aapko sara din ka fluid minimum requirement hai. So, pehle to aapki quantity of fluid ye aapko pata hona chahiye. Dusra hai, kis tarah se fluid mil raha hai. So, the moment we start talking, jaise aapne rightly kaha, jab hum fluid ke baat karte hain, to log generally chai, coffee ko fluid mein lete hain. Remember, chai and coffee, because of its caffeine content, is a dehydrating agent. Matlab, aap jitni baar chai aur coffee le rahe ho, aap apne body ko dehydrate kar rahe ho. Iska matlab, agar aapne 2 cup chai ya coffee li hai, to aapko usko compensate karne ke liye
तीन से चार कप ज़्यादा पानी पीना पड़ेगा. सो टी एंड कॉफ़ी दो इज़ अ फ्लूइड बट रिमेंबर दे आर डिहाइड्रेटिंग एजेंट, तो आपको एक्स्ट्रा फ्लूइड लेना पड़ेगा जिससे कि आपका बॉडी हाइड्रेटेड रहे. सिमिलरली जब आपने कैफीन की बात की तो सिमिलरली हमारे जब हम लिक्विड्स लेते हैं सो लॉट ऑफ पीपल स्टार्ट टेकिंग शुगरी ड्रिंक्स. यस, सो और वेदर इट्स योर यू नो एरिएटेड ड्रिंक्स हैं या शुगरी जूसेस हैं, सो रिमेंबर दीज आर ऑल वेरी वेरी हाई इन शुगर. एंड नाउ रिसर्च ने हमें बताया है एंड इट इज़ नाउ वेल स्टेटेड कि अगर आप शुगरी चीज़ें ज़्यादा लेते हैं तो आपका जो ब्रेन है वो डल हो जाता है, वो अलर्ट नहीं रह पाता है. सो अगेन जब हम फ्लूइड के बारे में बात कर रहे हैं, प्लीज़ मेक श्योर कि आप पानी लें, आप हेल्दी ड्रिंक्स जैसे नींबू पानी है, नारियल पानी है, छाछ है, या अगर आप ले रहे हैं तो दूध ले सकते हैं, लेकिन बहुत जो या फ्रेश जूस ले सकते हैं, लेकिन बहुत जो शुगरी ड्रिंक्स हैं जो आपको बाज़ार में पैकेट में मिलते हैं उसे आपको अवॉइड करना है. उसमें सिर्फ शुगर ही नहीं और भी मात्रा में चीज़ें हो सकती हैं. और पैकेज फूड्स अभी बहुत सारे ऐसे हैं मैडम, FSI में ईट राइट इंडिया में काम कर रहे हैं, तो वो है कि आप उनको कम से कम लें, कम से कम लें, कोई आवश्यकता नहीं है उसके रिप्लेसमेंट. अगर आप खुद अलर्ट होंगे, हम आज बात ही यहाँ पे इस बात के लिए कर रहे हैं कि मेंटल स्ट्रेस कैसे दूर करो और कैसे आप काम करते हैं, काम करते समय भी आप मेरे ख्याल से अपने माइंड का यूज़ कर रहे हैं, तो उसके लिए आपने पहले से अपने आप प्लान बनाया हुआ है कि आज हमें ये करना है. तो आई रिक्वेस्ट यू ऑल दैट कि वो प्लानिंग भी आप अपने माइंड में अगर फ्रेम कर लेंगे कि ये चीज़ें हमारे को चलाने के लिए आवश्यक है, यू कैन वेरी इजीली डी. आई बिलीव दैट एवरी पर्सन कैन इन्वेस्ट टाइम एंड फाइंड टाइम टू फॉर द हॉबीज फॉर एग्जांपल. तो इसको अगर आप अपना डेली लाइफ का एक हॉबी बना लेंगे कि मुझे हेल्दी खाना है, तो आई थिंक यू कैन वेरी इजीली इनकॉर्पोरेट ऑल दीज थिंग्स इन योर डाइट. Yes, ma'am, I would like to ask you that you have mentioned the carbohydrate and minerals particularly. All know that khana to sab khate hain, dal roti hamare India ka basic food hai. To kaun si aisi cheeze hain jisko daily hum shamil kare, uske bina hamara kaam nahi chal sakta, and what meal timing will be more suitable to keep you alert throughout the day? सो सबसे पहले तो मील टाइमिंग की बात करेंगे एंड यहाँ मैं बोलना चाहूँगी स्पेशली बच्चों के लिए. सो जनरली देखा गया, इनफैक्ट वी डिड दिस रिसर्च आल्सो इन दिल्ली एंड व्हाट वी फाउंड वाज जो बच्चे सुबह स्कूल जाते हैं और वो नाश्ता नहीं करके जाते हैं, जनरली उनका जो मेंटल अलर्टनेस होता है वो कम होता है, वो थोड़ा बहुत चिड़चिड़ापन होता है, दे आर नॉट वेरी वेरी अलर्ट इन देयर क्लास रूम्स ऑल्सो. सो बहुत ज़रूरी है कि स्पेशली बच्चों को जब वो स्कूल जाते हैं और जब हम उनके मेंटल हेल्थ की बारे में बात कर रहे हैं तो नाश्ता करके जाएं. सो एज द वर्ड सजेस्ट, ब्रेकफास्ट इज़ द फर्स्ट मील ऑफ द डे, यू आर ब्रेकिंग द फास्ट. तो चाहे आपका बच्चा सुबह 6 बजे जाए, 7 बजे जाए या 8 बजे जाए स्कूल के लिए, कोशिश यही रहनी चाहिए कि वो एक नाश्ता करके जाए. एंड सिमिलरली इट इज़ द सेम थिंग फॉर द एडल्ट्स ऑल्सो. अगर एज एडल्ट हम ऑफिस जा रहे हैं या काम पर निकल रहे हैं, बहुत ज़रूरी है कि आप नाश्ता करके जाएँ, बट इक्वली इम्पॉर्टेंट है कि आप क्या नाश्ता करते हैं. सो जब हम एक हेल्दी नाश्ते के बारे में बात कर रहे हैं जो कि हमारे यू नो मेंटल हेल्थ की तरफ बहुत अच्छा है और उसको अलर्ट रखता है, उसमें आपको ऐसी चीज़ लेनी है जो कि आपका कॉम्बिनेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स रहे. हेलो मैडम, आप अपना सवाल बोलिए. नमस्कार, राइट. सो जैसे कि इन्होंने कहा कि जब तक ये घर वापस आती हैं और काम से वापस आती हैं तो ये बहुत स्ट्रेस्ड होती हैं और इनको रात को नींद भी नहीं आती है. तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जैसे मैं बात कर ही रही थी कि सबसे पहले तो ऑफिस जाने से पहले आप नाश्ता करके जाएंगे, और जब हम नाश्ते की बात करते हैं एज वी वर जस्ट डिस्कसिंग, आपको कार्बोहाइड्रेट्स की ज़रूरत है. तो रादर देन टेकिंग जो रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स है, जैसे काफ़ी लोग सुबह ब्रेड लेके या बिस्किट खा के चले जाते हैं, वो आपके लिए बिल्कुल ठीक नहीं है. सो आपको कोई ऐसी चीज़ खानी है जो आपको कॉन्स्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी दे और आपको इससे स्ट्रेस नहीं होगा, वेर एज आपके जो सिस्टम है वो बहुत काम होगा. तो एक तो आप नाश्ता ठीक से करके जाइए, दूसरा है हर 2-3 घंटे में कुछ खाइए, बट ऐसा कुछ खाइए जिसे आपको गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन्स और कार्बोहाइड्रेट्स मिले. तो आई थिंक सबसे बढ़िया रहता है नट्स.
जैसे हम बादाम अखरोट की बात करते हैं या भुने हुए चने के बारे में बात करते हैं या मूंगफली के बारे में बात करते हैं, दीज आर वेरी वेरी गुड सोर्स ऑफ अ कॉम्बिनेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स एंड प्रोटीन्स, एंड ये ग्रेजुअली एनर्जी रिलीज करता है. तो आपकी जो एनर्जी रहती है वो थ्रू आउट द डे सस्टेन रहती है, यू फील वेरी वेरी एनर्जेटिक. जो दूसरा कारण हो सकता है आपका स्ट्रेस का, वो हो सकता है डिहाइड्रेशन, जिसके बारे में हम पहले बात कर रहे थे. सो मेक श्योर आप कॉन्स्टेंटली फ्लूइड्स लेते रहें, हमेशा अपने साथ, चाहे ऑफिस में रहें या बाहर रहें, अपने साथ अपना पानी का बॉटल या कोई फ्लूइड लेते रहें, जिससे अगर आप लेंगे तो यू विल फील मच मोर बेटर हाइड्रेटेड, एंड उससे जो है आपका स्ट्रेस लेवल कम होगा. रात को सोने के लिए हम जनरली ये कहते हैं कि देर इज़ अ हार्मोन विच इज़ कॉल्ड सेरोटोनिन, जो हमारा काम हार्मोन है, और ये तब रिलीज होता है जब आप गुड अमाउंट्स ऑफ कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स लें. तो इसीलिए जैसे रात को जो पुरानी हमारी ट्रेडिशनल मेथड है कि हम रात को सोते समय एक ग्लास दूध ले लेते हैं, या अगर हम खाना खाते हैं तो हम अपना रोटी दाल सब्जी अगर खाएं, तो अगर हम इसके कॉम्बिनेशन खाते हैं और रात को दूध लेते हैं, दैट विल रिलीज दी कामिंग हार्मोन जिसे हम सेरोटोनिन कहते हैं, और उससे जो है आप बहुत पीसफुली सारी रात सो सकते हैं. ये आपने बहुत अच्छी बात बताई, और ये हमारे ट्रेडिशन की ही आप वापस आ रहे हैं कि रात को दूध लीजिए. मगर आजकल मैं काफ़ी लोगों से कंप्लेन सुन रही हूँ कि कई लोग कंप्लेन करते हैं कि दूध उनको पाचक नहीं होता है, तो उसके विषय में किस तरीके से वो दूध को अपने खाने में शामिल कर सकते हैं अगर रात को ना लेना चाहें तो. सो अगर आजकल, येस दैट्स ट्रू कि आजकल काफ़ी लोग लैक्टोज इंटॉलरेंट हो रहे हैं और वो दूध नहीं लेना चाहते हैं या नहीं ले पाते हैं, सो दी अदर ऑप्शन इज़ दही. इनफैक्ट दही एक ऐसी चीज़ है जिसमें आपका प्रोबायोटिक है, एंड आजकल हमें पता है कि हर बीमारी की जो जड़ है वो आपके एक्चुअली कम्स डाउन टू योर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल सिस्टम, मतलब आपका जो खान, जो आपका पाचन है, जो आपका डाइजेशन है, वो सब कुछ उसके साथ लिंक्ड है. और हमें ये अब अच्छी तरह पता है बिकॉज ऑफ रिसर्च कि अगर आपका पाचन ठीक नहीं है या डाइजेशन ठीक नहीं है, इट विल एक्चुअली लीड टू मेंटल डिस्ट्रेस एंड मेंटल स्ट्रेस. और इसको कम करने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आजकल हम बात करते हैं वो है प्रोबायोटिक्स की, जो जिसे हम गुड बैक्टीरिया के नाम से जानते हैं, और ये नेचुरली हमारे अंदर होना चाहिए, बट बिकॉज ऑफ द वेरियस काइंड ऑफ पोल्यूशंस एंड टॉक्सिन्स विच आर देयर, ये अब हमारे सिस्टम में कम हो रहा है. और इसे बढ़ाने के लिए आप नेचुरली अपने खाने में प्रोबायोटिक ले सकते हैं, एंड द बेस्ट फॉर्म ऑफ प्रोबायोटिक इज़ दही. सो अगर आप दूध नहीं ले पा रहे हैं ड्यू टू वेरियस प्रॉब्लम्स, आप दही ज़रूर ले लीजिए, और दही वुड ऑल्सो हेल्प यू कि आपका डाइजेशन बढ़िया रहेगा, और वो अगर ठीक रहेगा तो आपका मेंटल हेल्थ भी बहुत बढ़िया रहेगा. जैसे दही की बात आपने करी, तो आई थिंक फर्मेंटेड फूड्स भी जो इंक्लूड कर सकते हैं काफ़ी लोग, जो साउथ में जो हमारा perfect. जो इडली का जो है बैटर फर्मेंट करना है, काफ़ी जगहों पे जो स्पाइसेस हैं उनको फर्मेंट करके पिया जाता है, रात को भी कोई चीज़ें भिगो दी जाती हैं कि सुबह तक वो फर्मेंट हो जाएंगी, उनको अपने खाने में लिया जाता है. तो उसका बेसिक पर्पस यही है कि उसमें जो बैक्टीरिया ग्रो होते हैं दे आर गुड एट सर्टेन पॉइंट, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा 4-5 दिनों में, वो हमें ध्यान में रखना पड़ता है कि वो ऐसा ना हो, मगर दे आर वेरी गुड फॉर योर हेल्थ. और आजकल गट ब्रेन एक्सेस की बहुत बात हो रही है, इस पर कुछ मैम चर्चा आप करें तो लोगों को समझ आएंगे व्हाट इज़ दैट, क्योंकि वो कुछ कुछ शब्द लोगों को सुनाई देते हैं पर उनका मीनिंग नहीं समझ में आता है. तो जैसे मैंने कहा, सब कुछ इज रिलेटेड टू योर डाइजेशन. तो अगर आपका गट हेल्थ अच्छा रहेगा, गट हेल्थ का मतलब आपका अगर डाइजेशन ठीक है, और उसको ठीक करने के लिए बेसिकली हमारे जो सिस्टम है उसमें गुड बैक्टीरिया और बैड बैक्टीरिया दोनों तरह के बैक्टीरिया होते हैं, एंड एन ईच टाइम कोई एक है जो ऊपर होता है. तो जिस टाइम आपका गुड बैक्टीरिया अच्छा है और बैड बैक्टीरिया कम है, यू आर वेरी वेरी हेल्दी. बट एट सर्टन पॉइंट ऑफ टाइम अगर बीमारी की वजह है या पोल्यूशन है, या अगर आप खाना ठीक से नहीं ले रहे हैं, या अगर आप सर्टन फूड्स जो प्रोसेस्ड फूड्स हैं या जिसमें शुगर कंटेंट बहुत ज़्यादा है, अगर आप ये वाले ज़्यादा चीज़ें ले रहे हैं, तो आपके गट हेल्थ में जो बैड बैक्टीरिया है वो ज़्यादा हो जाता है, और उससे जो है आपका टोटल जो बैलेंस है वो बिगड़ जाता है. और हमें जैसे हम डिस्कस कर रहे थे, जो सेरोटोनिन हार्मोन है, दो इट्स अ कामिंग हार्मोन और इसे हम ब्रेन के साथ रिलेट करते हैं, बट 95% ऑफ द सेरोटोनिन जो हार्मोन है वो आपका गट से ही निकलता है. तो अगर आपका गट हेल्थ ठीक है और अगर आप अच्छी क्वांटिटी में हेल्दी फूड ले रहे हैं और आपका बैड बैक्टीरिया कम से कम है, जिसका मतलब आप प्रोसेस्ड फूड कम ले रहे हैं, शुगर क्वांटिटी आप कम ले रहे हैं, तो इन द लॉन्ग रन आपका गट हेल्थ अगर ठीक रहेगा तो आपका जो ब्रेन हेल्थ है वो परफेक्ट रहेगा.
वेरी गुड. तो अभी उम्मीद है कि ये हमारी बात समझ में आ रही है. इसके अलावा जो हमारे पास सवाल आए हैं वो ये आए हैं, खासतौर से जैसे अभी सवाल था कि वो वर्किंग हैं, जो वर्किंग महिलाएं हैं, एक तो उनका ट्रैवल टाइम बढ़ जाता है, दूसरा जब लंच करते हैं तो उनको कई बार सुबह नहीं पका पाते हैं, वो कहीं क्विक फिक्स में आ जाते हैं और फिर वो 3-4 बजे उनका का या उसके बाद उनका काम करने का ज़्यादा अच्छा नहीं होती है. महिला ही नहीं, मेरे ख्याल से सभी लोग कभी ना कभी ऐसा महसूस कर सकते हैं. तो उस समय क्या चीज़ लें या क्या न्यूट्रिएंट रोल प्ले करते हैं जिससे वो एंड ऑफ द डे तक थोड़े से, और कई बार उसके बाद भी उनको कहीं और पहुँचना होता है, तो उसके विषय में कुछ चर्चा करें. तो एक्चुअली हमारे इंडियन कंट्री इंडियंस में देखें तो जो हमारा मील है, ब्रेकफास्ट लंच डिनर, वो काफ़ी हद तक काफ़ी बैलेंस्ड और हेल्दी होता है. तो अगर हम रोटी की बात करें, चावल की बात करें, दाल, सब्ज़ी, दही, हम सब ये खाते हैं. जहाँ हमारे इंडियंस में बेसिक प्रॉब्लम्स है वो है स्नैकिंग. तो स्नैकिंग जो है वो हमारा मेन कल्प्रिट है. चाहे हम कितना भी अच्छा घर में खा लें, लेकिन जैसे ही हम दफ्तर पहुँचे या घर से बाहर पहुँचे तो आई थिंक वी ऑल लुक फॉरवर्ड टूवर्ड्स स्नैकिंग. एंड सैडली जो स्नैक्स हमारे पास अवेलेबल है वो समोसे और चिप्स और पकौड़े के अलावा हमारे पास कुछ नहीं है. तो आप चाहे जितना भी बैलेंस्ड और हेल्दी खाना खा लें, पर जब तक आप इस स्नैकिंग को अवॉइड नहीं करेंगे वो आपके हेल्थ को कम्प्लीटली मतलब ठीक नहीं रखेगा और वो डिटोरेट करता रहेगा. सो स्पेशली जो पीपल वर्किंग हैं उनके लिए ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, बिकॉज जैसे वो घर से निकलते हैं तो वो जब कुछ भूख लगती है या कुछ खाना खाना होता है तो बेसिकली दे रीच आउट कि वो रेड़ी वाले से या तो कुछ तला हुआ ले लिया या फिर उन्होंने बिस्किट या उनके पास अगर कुछ भुजिया वुजिया पड़ी है वो ले लिया. तो इन जो चीज़ें जो मैंने आपको बताई ये क्यों ख़राब है, बेसिकली सबसे पहले तो जब आप किसी रेड़ी वाले से कोई चीज़ समोसे पकौड़े ले रहे हैं तो उसमें वो जो तेल में वो जो पका रहे हैं दैट इज़ अ ट्रांस फैट, जो कि हमारे लिए जहर है. क्यों? क्योंकि वही सेम तेल वो बार बार उसे उबाल रहे हैं, बार बार गर्म कर रहे हैं और उसमें आपके लिए समोसे तल रहे हैं या पकौड़े तल रहे हैं. तो वही तेल जो हमारे लिए बहुत हेल्दी है, हमारे ब्रेन के लिए बहुत हेल्दी है, पर जब उसी तेल को आप बार बार गर्म करते हैं और रीयूज़ करते हैं तो वो एक चीज़ जिसे हम ट्रांस फैट है उसमें कन्वर्ट हो जाता है, जो कि हमारे लिए एक जहर है. ना सिर्फ हमारे हार्ट के लिए, इट इज़ यू आर प्रोन टू कैंसर्स बिकॉज ऑफ दैट, आपके मेंटल हेल्थ के लिए वो बहुत ख़राब है. सेकेंड चीज़ जो है वो है चीनी, या जिसे हम प्रोसेस्ड फूड या रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स कहते हैं. तो जब भी आप समोसे या पकौड़े या बिस्किट्स के बारे में बात करते हैं, इन सब चीज़ों में एक तो मैदा जो रिफाइंड फ्लावर है बहुत यूज़ होता है. तो ये अगेन इज़ वेरी वेरी अनहेल्दी फॉर योर ब्रेन हेल्थ. तो इसीलिए जब आप स्नैकिंग के बारे में बात करें, आई वुड लाइक टू शेयर सम गुड स्नैक्स. एक तो केला, आई थिंक दैट्स वन फ्रूट, आसान है, राउंड द ईयर अवेलेबल है, राउंड द ईयर अवेलेबल है, सस्ता है, एंड इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट एनर्जाइजिंग फूड ऑन अर्थ. इट इज़ वन ऑफ द बेस्ट फूड जिसमें आपकी बी कॉम्प्लेक्स वाइटामिन, जिसको हम स्पेसिफिकली ब्रेन हेल्थ के साथ एसोसिएट करते हैं, B6 विटामिन उसमें भरपूर मिलता है. तो आप किसी भी समय कभी भी केला खा सकते हैं. एंड एक मिथ है कि केला खाने से लोग मोटा होते हैं, वो मैं स्पेसिफिकली यहाँ आपके चैनल के थ्रू बताना चाहूँगी कि उसमें ऐसा कोई फैट नहीं है कि आप उससे मोटा हो जाएंगे, लेकिन इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट एनर्जाइजिंग हेल्दी फूड. तो आप इसे कभी भी ले सकते हैं. सिमिलरली जैसे हमने अभी बात की नट्स के बारे में, सो देयर इज़ अ लॉट ऑफ टॉक अबाउट नट्स, चाहे वो बादाम हो, अखरोट हो, या कोई भी नट्स जो आपको मिलता है, वो आपके ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, बिकॉज उसमें इस तरह के फैट हैं जिसे हम ओमेगा 3 फैटी एसिड कहते हैं, जो आपके ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है. तो इसे आप ज़रूर लीजिए. अगेन देयर इज़ दैट मिथ कि अगर मैं ज़्यादा बादाम लेती हूँ तो उसमें कोलेस्ट्रॉल होता है. तो रिमेंबर कम नट्स एंड सीड्स आर कम्प्लीटली जीरो इन कोलेस्ट्रॉल, बिकॉज वो जितने भी प्लांट फूड्स हैं उसमें कोलेस्ट्रॉल उसमें नेचुरली नहीं होता है. राइट, ये बात ध्यान में रखें. जो कई बार आप ऑयल्स, वेजिटेबल ऑयल है, उस पर लिखा रहता है कि ये नहीं है करके. तो एक और कॉल है मैडम आपके लिए, प्लीज सवाल बताइए. आप अपना सवाल कहिए मैडम. आपकी उम्र कितनी है? कितनी है? 30 के करीब है, 37 है. तो आपको क्या चलनों में दिक्कत होती है, पैरों में दर्द रहता है? तो इसके
तो इनके टांगों में दर्द रहता है. सो आई थिंक सो ये तो एक जनरल प्रॉब्लम है, बट इसका जो कॉज होता है, हाँ नहीं, और कॉज वो काफ़ी कुछ हो सकता है. हो सकता है कि आपका मसल बहुत वीक हो, तो हो सकता है प्रोटीन शायद ज़्यादा ठीक से नहीं ले रहे हैं. तो सबसे पहले तो अपने खाने पीने में ध्यान रखिए. हो सकता है कि आपके कैल्शियम जो है, आपको ऑस्टियोपोरोसिस की तरफ आप बढ़ रहे हैं और आपके कैल्शियम कंटेंट कम है, तो आप उसको लिए देखना पड़ेगा. थर्ड वेरी कॉमन फैक्टर है एंड नाउ दैट शी सेड इज़ विटामिन डी. इनफैक्ट हम उसके बारे में बात ही करने वाले थे कि विटामिन डी एक बहुत इंपॉर्टेंट माइक्रोन्यूट्रिएंट है जो हमें बहुत कम मात्रा में ज़रूरत है, लेकिन इट हैज़ बीन लिंक्ड टू एवरीथिंग, चाहे वो आपका बोन हेल्थ हो, चाहे ओबेसिटी हो. एंड नाउ अभी जो स्पेशल रिसर्चेस आ रही हैं वो न्यूरोसाइंस में, न्यूरोसाइंस में बहुत है. सो पीपल हु हैव मेंटल डिस्ट्रेस या मेंटल जिनको प्रॉब्लम्स होती हैं, स्पेसिफिकली देखा गया है कि उनका विटामिन डी जो कंटेंट है वो कम होता है. अगेन विटामिन डी के लिए मैं यही कहूँगी कि ऑब्वियसली हमारे पास ज़्यादा डाइट्री सोर्सेज नहीं होते हैं विटामिन डी के, लेकिन हाँ अगर आप बाहर बैठते हैं, धूप लेते हैं, इन द सेंस हर दिन एटलीस्ट 30 मिनट्स अगर आप बाहर बैठते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आपको पीक यू नो 12 बजे धूप के सामने जाना है. अगर आप बाहर एटलीस्ट घर से बाहर निकलते हैं और आधा एक घंटा रोज़ सैर भी करने जाते हैं, यू वुड गेट एडिक्वेट अमाउंट ऑफ विटामिन डी. इनफैक्ट बिकॉज विटामिन डी सो डेफिशिएंसी सो रैम्पेंट, आजकल जो दूध भी आ रहा है दैट इज़ बिकम फोर्टिफाइड. पहले हमारे पास जो दूध पैकेट वाले दूध आते थे उसमें विटामिन डी फोर्टिफिकेशन नहीं होती थी, लेकिन अब ये मैंडेटरी हो गया है कि जो आपका दूध पैकेट या थैली में या डब्बे में आ रहा है उसको फोर्टिफिकेशन कर दिया है. सो यू विल गेट गुड सोर्सेज ऑफ विटामिन डी फ्रॉम दैट. ऑल्सो अंडे का जो पीला भाग है दैट इज़ अ वेरी वेरी गुड सोर्स ऑफ विटामिन डी. सो अगेन आई वुड लाइक टू एम्फोसाइज, लोग आजकल अंडा खाते हैं लेकिन उसका जर्दी नहीं खाते हैं, थिंकिंग कि इट्स वेरी हाई इन कोलेस्ट्रॉल्स और वो आपको नुकसान देता है. सो अगेन फॉर द जनरल पॉपुलेशन, स्पेशली फॉर द यंगर पॉपुलेशन, आई वुड लाइक टू से कि आप रोज़ अंडा खाइए और जब भी अंडा खाइए पूरा खाइए, पीले के साथ खाइए, क्योंकि उसके अंदर जो विटामिन्स मिनरल्स और जो चीज़ें हैं वो कहीं और नहीं मिल पाएंगी आपको. इसलिए यहीं पर नहीं, वर्ल्ड ओवर एग जो है एक रेफरेंस प्रोटीन के तरह यूज़ होता है. इसीलिए यूज़ होता है कि जितने भी अमीनो एसिड्स जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं हमारे प्रोटीन के, वो सभी के सभी और लगभग एडिक्वेट मात्रा में उसमें मौजूद होते हैं. तो उम्मीद है कि आप इस बात को, और जो लोग नॉन वेज नहीं हैं, वेजिटेरियन हैं, उनके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि वो दाल के साथ अनाज कोई भी साथ में मिलाकर खाएं, जिससे कि आपको एक अनाज में जो एक अमीनो एसिड कम है वो दाल में बहुत मात्रा में है, और जो दाल में कम मात्रा में है वो अनाज में बहुत मात्रा में है. तो हिंदुस्तान का जो वेजिटेरियन खाना पॉपुलर है उसका जो साइंटिफिक रीज़न जब एनालिसिस किया गया तो यही निकला कि बिसाइड्स ऑल विटामिन्स एंड मिनरल्स वो उसमें दोनों मौजूद हैं, दोनों को कम, और आपका पेट भी भर जाता है. हमको लगता है कि हमारा पेट नहीं भरेगा और हम तरह तरह की चीज़ों में जाते हैं तो तब नहीं देख पाते. आई थिंक दिस इज़ द वन ऑफ द फैक्टर वी आर स्ट्रेसिंग अपॉन कि आप अनाज खाइए, दाल रोटी खाइए, सब्जियां खाइए. तो इस तरीके की अगर चीज़ें करेंगे तो आई थिंक बहुत ज़्यादा है. अभी अभी मैडम शुरुआत में हम लोगों ने बात करी थी कि मैक्रोन्यूट्रिएंट 3 होते हैं और उनको चलाने के लिए हमें विटामिन्स मिनरल की, तो ये कॉन्सेप्ट जरा हमारे को और क्लियर करिए, क्योंकि काफ़ी लोगों में ये मिथ क्रिएट हो गया है कि विटामिन एनर्जी प्रोवाइड करता है. और मैं इस बात को बहुत कम्युनिकेट करने की कोशिश करती हूँ, विटामिन अपने आप में कोई एनर्जी नहीं देता है, मगर एनर्जी को आप तक पहुँचाने के लिए, आपके लिए इस्तेमाल करने के लिए वो एक बिल्कुल पिलर का काम करता है. तो मैडम इस पे थोड़ी सी चर्चा करें जिससे हमारे लोगों का थोड़ा सा, जब हम मैक्रोन्यूट्रिएंट्स के बारे में बात करते हैं जैसे फैट, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स एंड ऑल, इन्हें हमें ज़्यादा मात्रा में चाहिए. ये हमारे एनर्जी प्रोवाइडर्स हैं, इसी से हमारा बॉडी चलता है. लेकिन जब भी हम इसे डाइट में लेते हैं ये एक इनएक्टिव फॉर्म में लेते हैं, इसे हमको ब्रेक डाउन करना पड़ता है और फिर हमारा बॉडी इसे यूटिलाइज कर पाता है. और इस ब्रेकडाउन के जो साइकिल है हमारे बॉडी में, उसके लिए आपको माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है जो कि विटामिन्स और मिनरल्स हैं. ऑल दिस वाइल हमें इसके बारे में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी क्योंकि ये हमारे नॉर्मल सॉइल में मिल रहा था. तो जब भी हम कोई अनाज ले रहे थे या हम सब्जियां फल खा रहे थे, हमें एडिक्वेट अमाउंट ऑफ विटामिन और मिनरल मिल रहा था बिकॉज हमारी जो मिट्टी थी वो बहुत अच्छी तरह से उसमें न्यूट्रिएंट्स थे.
लेकिन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम बिकॉज ऑफ द इंडस्ट्रियलाइजेशन बिकॉज ऑफ ओवर यूजेज ऑफ द सेम सॉइल एंड ऑल अब जो हमारी जो सॉइल्स हैं वो कम्प्लीटली डिप्लीट हो गई हैं इन न्यूट्रिएंट्स की वजह से. सो अब हम मैक्रो न्यूट्रिएंट्स को भूल के एज न्यूट्रिशनिस्ट एंड पीपल वर्किंग इन द हॉस्पिटल्स अब हमें ज़्यादा चिंता हो गई है हमारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के बारे में. दीज आर कॉल्ड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स बिकॉज ये बहुत कम मात्रा में ज़रूरत है, लेकिन अगर आप इनको नहीं लेंगे या अगर आप इनकी डेफिशिएंसी होगी आपके अंदर, आप चाहे जितने मर्जी अंडे खा लीजिए या दाल ले लीजिए या रोटी खाइए, आपका बॉडी जो है इसे एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा. सो देयरफॉर द माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और आज हम जब बात कर रहे हैं मेंटल हेल्थ की, तो देर आर द स्पेसिफिक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो आपके मेंटल हेल्थ में बहुत इंपॉर्टेंट है. तो सबसे पहला है बी कॉम्प्लेक्स विटामिंस. और ये जो बी कॉम्प्लेक्स है, जिसमें आई एम श्योर ऑल ऑफ अस नो कि ये एक नहीं बट दे आर मल्टीपल बी कॉम्प्लेक्स, चाहे वो B1 हो, थायमीन हो, या B2 है, B6 है, B12 है, ये जो बेस्ट सोर्स है वो है होल ग्रेन्स. जब भी आप कोई अनाज लेते हैं और वो डायरेक्ट, लाइक हम उसे कहते हैं फार्म टू प्लेट थ्योरी, जो बहुत कॉमन है कि जितना कम प्रोसेसिंग होगा आप उसे उतना इंटैक्ट खा पा रहे हैं, वो आपके लिए उतना हेल्दी है. लेकिन वही चीज़ जब आप उसे प्रोसेस करना शुरू करते हैं, सो सिंपल एग्जांपल गेहूं है, जब आप दलिया लेते हैं तो वो एक कॉम्पैक्ट इंटैक्ट कार्बोहाइड्रेट है, उसमें आपको हर तरह के बी कॉम्प्लेक्स विटामिन मिल रहे हैं. लेकिन उसी गेहूं को जब प्रोसेस होके वो फाइनली मैदा या ब्रेड बनता है तो उसमें 0 बी कॉम्प्लेक्स है. चाहे आपका अनाज उतना ही रहता है कार्बोहाइड्रेट, लेकिन उसके जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है वो कम्प्लीटली वॉश ऑफ हो रहे हैं. तो इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स अच्छी तरह रहे, तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि होल ग्रेन्स, मतलब दैट्स द रीज़न आजकल ये जो जितने भी ट्रेडिशनल ग्रेन्स फिर से वापस बाजार में क्यों वापस आ रहे हैं, ज्वार हो गया, रागी हो गया. सो आजकल हम इसके बारे में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि ये कॉम्पैक्ट होल ग्रेन्स हैं और इससे जो है आपकी न्यूट्रिएंट्स जो है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, वो आपको सब मिल जाएंगे. ये आपने बहुत अच्छी बात करी. तो अभी जैसे हमारे सुनने वाले हैं तो वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हम 2 मिनट का ब्रेक लें, जिससे वो आगे के सवाल आगे सोच सकते हैं कि हमें आगे क्या पूछना है. प्रकाशित करने राहों को आलोकित करने
वापस आते हैं इस चर्चा पे ऊपर, और इस मुश्किल से 5 मिनट में तो मुझे लगा सवालों की बौछार हो गई है सब तरफ से, तो मैडम वो आप एक एक सवाल लीजिए। तो पहला सवाल क्या था मैडम? लोग पहले तो ये किस डेफिशिएंसी की वजह से होती हैं, दूसरा जो ये शुगर फ्री फूड्स जो हम लेते हैं या शुगर फ्री ड्रिंक्स जैसे कि डाइट कोक हैं, तो उनके क्या हेल्थ इफ़ेक्ट्स होते हैं हमारे ऊपर? और जैसे शुगर का सब्स्टिट्यूट कैन बी मिश्री या गुड़ अगर हम कहते हैं, तो क्या हम वो ले सकते हैं? तो इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन, बिकॉज आई थिंक हम सबको होता है कि सुबह से कुछ नहीं खाया, सडनली हमें बहुत क्रेविंग होती है, एंड जैसे ही हम कुछ मीठा लेते हैं यू फील वेरी वेरी नाइस। सो दिस इज़ अ नेचुरल प्रोसेस। तो सबसे पहले कि आपको उसको अवॉइड करना है, और जैसे मैंने पहले भी कहा, उसको अवॉइड करने का बेस्ट तरीका है कि आप हर दो दो तीन तीन घंटे में कुछ खाइए, जिससे कि आपको एक सस्टेन लेवल ऑफ शुगर रिलीज आपके बॉडी में होते रहे, एनर्जी रिलीज होते रहे, जिससे कि आपको वो क्रेविंग ना हो। लेकिन हाँ, जब अगर आपको ये शुगर की क्रेविंग कभी कभी होती है, सो रैदर देन टेकिंग सिंपल शुगर, जैसे अगर आप प्रोसेस्ड कोई फ्रूट लेते हैं, फूड लेते हैं, या जूस लेते हैं, या फिर कोई मीठा खाना चाहते हैं या टॉफ़ी खाना चाहते हैं, उसे ना लेके अगर आप हेल्दी ऑप्शंस ऑफ शुगर लें, जिस तरह से जैसे नेचुरल शुगर्स हैं फ्रूट, तो अगर आप फ्रूट खाएंगे कोई भी मीठा, चाहे वो आम हो, केला हो, संतरा हो, दैट विल ऑल्सो गिव यू द सेम अमाउंट ऑफ शुगर, तो वो आप ले सकते हैं। अदरवाइज जैसे खजूर है, जैसे किसी को मीठा खाने का मन करता है, सो रैदर देन लुकिंग फॉर अ मिठाई, आई वुड रैदर से कि आप घर में खजूर रखिए, अंजीर रखिए, फिग्स रखिए, प्रूनस रखिए, जो आपको नेचुरल शुगर भी दे सके, लेकिन क्योंकि उसमें इतना फाइबर होता है, इट इज़ कंसिडर्ड टू बी वेरी वेरी हेल्दी। नाउ कमिंग टू योर सेकेंड क्वेश्चन, कि जैसे अगर हम जो आजकल शुगर फ्री ड्रिंक्स मिलते हैं उन्हें लेना चाहिए कि नहीं, सो आई वुड से कि जो शुगर फ्री ड्रिंक्स आजकल आए हैं, दे आर वर्स देन हैविंग द नॉर्मल ड्रिंक्स। व्हाई? बिकॉज उनमें एक तो आपने शुगर फ्री डाला हुआ है, सेकेंड मोस्ट ऑफ द एरिएटेड ड्रिंक्स जब हम उन्हें मना करते हैं, इट इज़ नॉट सो मच फॉर द कैलोरीज एंड द शुगर, हम उसे मना करते हैं क्योंकि उसमें कैफीन बहुत ज़्यादा होता है और फॉस्फोरिक एसिड बहुत ज़्यादा होता है। ये दोनों चीज़ आपके लिए बहुत नुकसानदायक है, क्योंकि ये आपके एक तो बोन से कैल्शियम को लीच कर देता है, सो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप बहुत ज़्यादा एरिएटेड ड्रिंक्स या द सो कॉल्ड डाइट वाले जो एरिएटेड ड्रिंक्स लेते हैं, तो इससे आपको एक तो आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएंगी, दूसरा जो आजकल रीसेंट रिसर्च व्हाट इज इट सेइंग इज़, क्योंकि उसमें फॉस्फोरिक एसिड बहुत ज़्यादा होता है, वो आपके किडनी को नुकसान दे सकता है। सो देयरफॉर इट इज़ ऑलवेज एडवाइजेबल कि अगर आप लेते भी हैं तो कम से कम लीजिए, और कोशिश करिए इसे आप जितना कम लेके नेचुरल, जैसे अगर आप नेचुरल जूसेस लेना चाहें, या जैसे मैंने कहा नींबू पानी, नारियल पानी, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। एंड ऑफ कोर्स द थर्ड क्वेश्चन विच यू आस्क्ड इज़ कि चीनी का सब्स्टिट्यूट गुड़ या मिश्री हो सकता है? आई वुड से नो, क्योंकि उसमें भी उतनी ही कैलोरीज होती हैं जितने की चीनी में होती है। सो एज़ आई गेव यू द अर्लियर ऑप्शंस जो हमने आपको बताए, दोज वुड बी मच बेटर रादर देन हैविंग मिश्री, या जैसे आजकल ब्राउन शुगर्स आ गए हैं, या रिफाइंड शुगर्स हैं, या गुड़ हैं, सो दोज आर नॉट द गुड ऑप्शंस। मिखा से जो आपने बताया कि आप खजूर खा सकते हैं, सो आई थिंक दैट विल कट डाउन योर क्रेविंग आल्सो शुगर। और सुबह नाश्ता करके अगर निकलेंगे ना, तो क्रेविंग अपने आप आपकी धीरे धीरे कम हो जाए। प्रॉब्लम वहीं पे ही आ रही है कि हम सही नाश्ता नहीं कर रहे हैं, और काफ़ी कैडर में हमने देखा गया है जो लोग कई बार नहीं बना पाते हैं, वो चाय रोटी खा आते हैं सबसे कम, वो और भी ज़्यादा नुकसान है, क्योंकि आयरन का बहुत बड़ा रोल है, और ये दोनों एक दूसरे के एंटागोनिस्ट हैं। आपने कहा हम रोटी खानी चाहिए, हमने खा ली, हमने कहा चाय पीनी चाहिए, पैर, मगर दोनों का जैसे ही आपने मिलान करा, वहीं पे उनका जो है कहीं प्रॉब्लम शुरू हो गया। तो आयरन जो है आपकी बॉडी में पहुँचा नहीं, आयरन नहीं पहुँचा तो आपकी से जो बॉडी में ऑक्सीजन पहुँचनी चाहिए थी, पर्टिकुलरली ब्रेन तक, तो आप बस थोड़ी देर के लिए तो बड़ा अच्छा आपको लगता है कि मैंने खाना खा लिया, मगर वो देर तक नहीं रहता, और यही एक कारण है कि आपको मेंटल स्ट्रेस बढ़ता जाता है। सर, आपका कोई सवाल था ब्रेकफास्ट पे लेकर? जी नमस्कार मैम, मेरा एक सवाल था, जैसा कि आजकल सुबह बच्चे जल्दी स्कूलों को जाते हैं, तो उनका एक फेवरेट ब्रेकफास्ट है कैलॉग्स दूध के साथ, और वो नित्य प्रतिदिन यही खाना पसंद करते हैं, तो मैं ये जानना चाहता था कि इसका सब्स्टिट्यूट और क्या क्या हो सकता है, मेरा पहला सवाल ये। और दूसरा सवाल कि अक्सर बच्चे किसी ना किसी बीमारी से, सर्दी जुकाम, तो क्या उन दिनों केला देना चाहिए? और तीसरा सवाल, जैसे आपने नट्स की बात की, तो लोग बोलते हैं गर्मियों में ज़्यादा अखरोट नहीं खिलाना चाहिए, तो मेरे ये तीन सवाल हैं जो मैं चाहता था कि शायद मेरी भी कुछ जो मिथ्याएँ हैं वो दूर हो जाए।
सो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जैसे हमने बात की ब्रेकफास्ट की, नाश्ता बहुत इम्पॉर्टेंट है हर किसी के लिए. जब आप घर से निकल रहे हैं नाश्ता करके निकलिए, स्पेशली बच्चों के लिए, क्योंकि रात को उन्होंने 7-8 बजे खाया होगा, 12-13 घंटे बिना खाए, फिर वो स्कूल चले जाते हैं एंड फिर जब उनका ब्रेक होता है वो 10-11 बजे, तो इट्स अ वेरी वेरी लॉन्ग ग्रेप गैप और उससे आपका बच्चा जो है थकावट होगा, इरिटेबल होगा, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाएगा. लेकिन इक्वली इम्पॉर्टेंट है वो नाश्ते में क्या लें. सो आई विल जस्ट गिव यू 2-3 ऑप्शंस जो कि बहुत क्विक हैं और आई नो इन द मॉर्निंग वी आर ऑल वेरी हरिड, तो आप उसको वहाँ टेबल पे बिठा के खिलाना तो इम्पॉसिबल है. लेकिन सबसे ईजी तरीका रहेगा, जैसे हम लोग कह रहे थे एक ग्लास दूध बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे के लिए, तो वो दूध ले सकता है, उसके साथ चाहे वो रोटी लेना चाहे तो रोटी दे सकते हैं. अदरवाइज़ अगर आप बहुत हरिड है तो अगर वो एक ग्लास दूध और केला भी खा लें दैट इज़ ऑल्सो अ कम्प्लीट मील, तो वो भी उसके लिए बहुत अच्छा है. लेकिन अगर बिस्किट्स के साथ बिस्किट्स खाते खाते निकल गया या खाली एक फ्रूट खा लिया या कुछ जूस पी के निकल गया, तो रिमेंबर दीज आर इंस्टेंट शुगर्स, तो उसको इमीडिएटली तो बहुत बढ़िया लगेगा, वो बहुत बहुत एनर्जेटिक फील करेगा, लेकिन विद इन हाफ एन आवर ही वुड अगेन गेट इन टू अ लो. तो कोई ऐसी चीज़ दीजिए जो उसे एटलीस्ट अगले 3-4 घंटे तक एनर्जी देते रहे. सो दीज आर द सिंपल दिस थिंग. कमिंग टू नट्स, सो नट्स बहुत इम्पॉर्टेंट है हम सब के लिए एंड अब हमें इसे पता है इसके बारे में कि ये ना सिर्फ हमारे हार्ट के लिए अच्छा है लेकिन इन जनरल नट्स आर अ कम्प्लीट फूड बिकॉज उसमें प्रोटीन भी है, फाइबर भी है. अभी हमने हेल्दी फैट ओमेगा 3 के बारे में बात किया, वो आपके नट्स में भरपेट मिलता है. लेकिन हाँ, उसे किस तरह से खाएँ, कितना खाएँ, आई थिंक दीज आर द कॉमन क्वेश्चन विच ऑल ऑफ अस हैव. तो एक तो जो रिकमेंडेशन है वो है एक मुट्ठी भर के. सो अगर मैं एक एडल्ट हूँ आई कैन ऑलमोस्ट हैव 20 से 25 बादाम दिन के. अगर मैं एक छोटी बच्ची हूँ तो आई थिंक 5-10 बादाम काफ़ी है मेरे लिए. दूसरी बात, इसे दवाई के तौर पे मत खाइए, इसे इंजॉय करके खाइए. तो सुबह उठ के भिगो के छिलका उतार के उसके ज़बरदस्ती पानी के साथ पी के स्कूल भागने की कोई ज़रूरत नहीं है. इसे आप शाम को एज अ स्नैक के तौर पर दीजिए, बच्चा भी इंजॉय करेगा और वो पूरी तरह से खा भी पाएगा. आप इसे भिगो ज़रूर सकते हैं बिकॉज देर आर सर्टन इनहिबिटर्स जो नट्स में होते हैं, अगर आप उसे भिगोते हैं तो वो अब्जॉर्प्शन अच्छा होता है. लेकिन छिलका उतारने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है बिकॉज जो सारा फाइबर है वो उस छिलके में है. तो जैसे ही आपने उसका छिलका उतार दिया तो फाइबर निकल गया. तो आप बादाम को, एंड ये भी ज़रूरत नहीं है कि सारे के सारे 10-20 बादाम एक साथ खाने हैं, तो वो आप बच्चे के स्कूल के बैग में डाल सकते हैं या शाम को वो ले सकता है. बट थ्रू आउट द डे आप उसे किसी भी फॉर्म में बादाम अखरोट खिला सकते हैं. और मेरे ख्याल से मिक्स अगर कर लें तो वो ज्यादा बेहतर. व्हाट आई फील, तो व्हाट आई एंड यूज्ड टू टेल पीपल, यू सेलेक्ट एनी 7 ऑफ देम एंड एवरी डे यू कैन चेंज दैट. जैसे मल्टीपल भी हो जाता है, जैसे कई बारी बहुत, जैसे अभी आपने बात करी एनर्जी ड्रेनेज की, तो सिंपल हमारे यहाँ हिंदुस्तान में किशमिश है और उसमें आयरन भी भरपूर मात्रा में है, शुगर भी मात्रा में है, बाकी चीज़ें न्यूट्रिएंट्स भी काफ़ी हैं, उसको सोक करिए खा लीजिए. तो अलग अलग कर लें, मिक्स कर लें तो भी आप आसानी से कर सकती हैं. तो काफ़ी लोगों का ये सवाल होता है, जैसे हम बादाम अखरोट करते हैं, कॉस्ट वाइज जो होता है वो कई लोग नहीं अफोर्ड कर सकते, तो आप मिक्सचर ले सकते हैं. मूँगफली हमारे यहाँ काफ़ी आती है और इसके जो नहीं भी कर सकते तो हमारे यहाँ इतनी सारी सब्जियाँ, इतनी सारे स्पाइसेस को हम बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे हैं, मगर स्पाइसेस आर रिचेस्ट सोर्स ऑफ विटामिंस एंड मिनरल्स. जब मैं उनकी न्यूट्रिटिव वैल्यू देखती हूँ, ऑफकोर्स मैं 100 ग्राम तो नहीं खा सकती हूँ, मगर कंपेयर जब करूँगी तो 100 ग्राम से भी ज़्यादा निकलता है. आपने सुना होगा कि भाई जब थकान हो रही है, ठीक है भैया आप थोड़ा सा छुआरा डाल के दूध पी लीजिए. बच्चों को एग्ज़ाम टाइम है तो आप उनको बादाम, मिश्री और सौंफ का मिक्सचर बना के देते थे. हमारे यहाँ जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है वो ये है कि जब भी हमारे एग्ज़ाम होते थे बचपन से, जब तक मम्मी होते थे, तो हमेशा एग्ज़ाम में कोरिएंडर की, धनिया की पंजीरी बनाई जाती थी सिर्फ एग्ज़ाम टाइम में. कारण सिर्फ यही था क्योंकि उसमें जो कोलीन है वो हमारी मेमोरी को शार्प करने में बहुत मदद करता है. तो जो आप धनिया, जिसको कोई वैल्यू नहीं करते हैं, विटामिन सी आपके धनिया की सादा हरी पत्तियों में भरा पड़ा है, तो आप जो थोड़ा सा डालते हैं थोड़ा ज़्यादा बढ़ा दीजिए तो आपकी वो प्रॉब्लम बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएंगी. आई थिंक वी कैन टॉक अबाउट द मैग्नीशियम एंड जिंक ऑल्सो, बिकॉज
दोज आर द थिंग्स बिसाइड्स आयरन एंड ऑल विटामिंस कि वो हमारी ब्रेन की एक्टिविटी को अलर्टनेस बनाए रखने में बहुत बड़ी मदद करते हैं। सो स्पेशली जब हम मिनरल्स के बारे में जैसे हम बात कर रहे थे तो उसमें हम 3-4 मिनरल्स हैं जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जब हम ब्रेन हेल्थ के बारे में बात करते हैं। तो ब्रेन हेल्थ में सबसे इंपॉर्टेंट है आपका आयरन, जिसके बारे में हम बात कर ही रहे थे, मैग्नीशियम और जिंक। ये 3 जो मिनरल्स हैं ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, स्पेशली जब आप मेंटल अलर्टनेस की बारे में बात करते हैं, स्पेशली बच्चों में और यंग एडल्ट्स में। आयरन के लिए जैसे हमने बात किया, एंड आई थिंक ऑल ऑफ अस ऑल्सो नो इट, कि आयरन डिफिशेंसी हमारे इंडियन कंडीशन में बहुत रैम्पेंट है। देर आर वेरियस रीजन्स जिसकी वजह से ये आयरन डिफिशेंसी है, लेकिन जैसे हमने बात की आज कि वेजिटेरियन डाइट भी कंप्लीट डाइट है, तो ऐसा नहीं है कि जो वेजिटेरियन है उनमें आयरन डेफिशिएंसी होगा ही होगा, लेकिन अगर आप एक कंप्लीट मील लें और बैलेंस्ड मील लें तो वो आपके लिए बहुत हेल्दी है। तो आयरन के बारे में जब हम बात करते हैं तो ऑब्वियसली जो आपकी हरी पत्तेदार सब्जियाँ हैं, ड्रमस्टिक्स हैं, ये जितने भी आप दालें स्प्राउट्स खा रहे हैं इनमें बहुत होता है, लेकिन क्योंकि उनमें थोड़े से इनहिबिटर्स होते हैं तो वो अब्सॉर्ब नहीं कर पाते हैं, लेकिन जब भी आप उसके साथ विटामिन सी लें तो उसका अब्सॉर्प्शन डबल हो जाता है। सो सिंपल आई थिंक ट्रेडिशनली भी हम लोग यही करते हैं, जब हम अंकुरित दाल घर में बनता है या घर में जब पोहा बनता है उसमें हमेशा थोड़ा सा नींबू का रस दिया जाता है। सो ट्रेडिशनली ये होता था, देयर वाज नो साइंटिफिक बैकिंग दैट टाइम, लेकिन आज हमें पता है कि वो इसलिए होता था जिससे कि जो उसमें आयरन है वो उसकी अब्सॉर्प्शन बढ़ जाए। दाल में तो दाल में भी डालना, तो हमेशा थोड़ा सा नींबू का रस ले सकते हैं या जैसे संतरा खा लिया। एंड सिमिलरली जैसे आप मैम बता रही थी कि जब आप चाय में हमारा टैनिन होता है, तो अगर आप खाना खाने समय आप चाय नहीं पीजिए क्योंकि टैनिन जो होता है वो आयरन को अब्सॉर्ब नहीं होने देता है। तो अगर मैं एक बहुत हेल्दी खाना खा रही हूँ जैसे अंकुरित दाल है या पोहा है या मेरी दाल सब्जी हरी पत्तेदार सब्जियाँ हैं, लेकिन उसके साथ अगर मैं चाय पी रही हूँ तो उस खाने से वो आयरन अब्सॉर्ब नहीं होगा। सो दीज आर सिंपल थिंग्स जो आई थिंक हम लोग हर लोग अपने घर पे इन सब जो नॉर्मल हेल्दी प्रैक्टिसेस हैं अगर हम इनको फॉलो करें तो उससे भी जो है ये जो कॉमन प्रॉब्लम्स ऑफ आयरन डेफिशिएंसी है उसे हम काफ़ी हद तक टैकल कर सकते हैं। बिल्कुल सही कहा आपने मैडम, क्योंकि ऑक्सीजन हमारी बेसिक नीड है और आयरन ही एक ऐसा रास्ता है जो हमारे ब्रेन तक बॉडी सेल्स तक ऑक्सीजन पहुंचाता है। जब हम मेंटल अलर्टनेस की बात करते हैं, मैडम ने हाइड्रेशन की बात करी और मैं ऑक्सीजन को अर्डाउन करना चाहूँगी, तो आयरन और न्यूट्रिएंट्स हमारे उसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। मैडम ने अभी बताया न्यूरो ट्रांसमीटर एक शब्द इस्तेमाल किया, न्यूरो ट्रांसमीटर का जो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है वो न्यूट्रिएंट्स ही हैं, चाहे वो प्रोटीन्स हो और चाहे वो मिनरल्स हो। तो हमने जो जिंक और ये मैग्नीशियम लिया है तो इनकी अगर मात्रा जनरली, अभी इशू क्या है कि हम अभी जब ब्लड टेस्ट कराने जाते हैं, सिर्फ कोलेस्ट्रॉल करा लिया, लिपिड प्रोफाइल करा लिया, इस पर अभी हमारा उतना नहीं है मैडम, हॉस्पिटल में है तो बता सकती हैं कि हम जिंक टेस्ट कराने जा रहे हैं, नोबडी नो डॉक्टर इंट्रोड्यूस, बस बीइंग न्यूट्रिशनिस्ट वी कैन ऑलवेज सजेस्ट देम कि अगर वही मात्रा हमारी सही हो जाती है। और न्यूट्रिशन में एक और हमारी रिसर्च सामने आ रही है कि जैसे कॉपर और जिंक दोनों आपस में मिलते हैं, इनका रेशियो बिगड़ते ही हमारा मेंटल केमिस्ट्री जो है वो आगे पीछे हो जाती है, और जैसे ही वो बिगड़ी वो हमारा बिहेवियर झलकता है। तो और ये हम जज ही नहीं कर पाते कि हमारे बच्चे ऐसा बिहेव क्यों कर रहे हैं, और एक बच्चा तो बहुत अच्छा कर रहा है और एक उसी फैमिली में वो बच्चा दूसरा नहीं कर पाता, वो वॉलेंटली बिहेव कर रहा है। और यहाँ पर न्यूट्रिशन का बहुत बड़ा रोल आ जाता है कि हम वो देखें कि हम दोनों को बराबर खाना देते हुए भी हम नहीं कंट्रोल कर पा रहे हैं, सिर्फ प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है, प्रॉब्लम है कि उसकी ब्रेन केमिस्ट्री कहीं ना कहीं अफेक्टेड है। तो उसको ठीक करते ही हम जैसे ही जज कर लेते हैं, जैसे आप और डॉक्टर के पास जाते हैं वहाँ जज कर पाते हैं, मैडम बहुत अच्छे से जज कर सकती हैं, तो इस विषय में मैम 2-4 शब्द हमारे, क्योंकि हमारा समय होने वाला है, लोगों को दें। सो जैसे हम वही माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के बारे में बात कर रहे थे, तो जिंक एक ऐसा इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है जो कि अब बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, स्पेशली अगर आप किसी बच्चों को देखते हैं जिनको फ्रीक्वेंट लूज मोशंस होते हैं, डायरियाज होते हैं, हमेशा याद रखिए, कीप इट एट द बैक ऑफ योर माइंड कि हो सकता है उसको जिंक डिफिशेंसी होगा, राइट, बिकॉज जिनको बहुत, और उसको कंट्रोल करने के लिए भी अगर आप जिंक सप्लीमेंट दें तो वो इमीडिएटली कंट्रोल हो सकता है।
जिंक एक ऐसी चीज़ें हैं, जैसे मैंने कहा पहले के ज़माने में ये हमें सब अपनी मिट्टियों से मिल जाता था बिकॉज आर सॉइल वॉज एनरिच्ड विथ ऑल दीज मिनरल्स, लेकिन अब ये बहुत मुश्किल हो गया है. सो फ्रॉम द डाइट पॉइंट ऑफ व्यू, अगर मैं जिंक की पर्टिकुलरली बात करूँ तो ये सीड्स जो हमारे सीड्स होते हैं उसमें, सीड्स मतलब जैसे अलसी के बीज हैं या आपके पम्पकिन सीड्स हैं या मेलन सीड्स हैं, जो हम घर में हमारे फ्रूट्स आते हैं उसके जो बीज होते हैं, शायद आज तक हमने किसी ने उस पर उतना ध्यान नहीं दिया है, लेकिन वही बीज अगर आप खाएं तो दे, एंड आजकल यही आई थिंक वेरी हाई कॉस्ट ये बाजार में बिक रहे हैं और हम उसे सनफ्लावर सीड्स और मेलन सीड्स हम बाजार से खरीद के ला रहे हैं. बीज आप सोच सकते हैं कि भाई बीज से जब एक पूरा ट्री बन सकता है तो उसके अंदर कितनी ताकत होगी. आई रिलेट दैट. एंड एक और फोलिक एसिड आई मस्ट मेंशन दैट कि फोलिक एसिड वी आर ऑलवेज थिंकिंग कि बस जब प्रेगनेंसी हो तभी आवश्यकता नहीं है, लेकिन आजकल देखा है कि सारे डॉक्टर्स भी अभी ये रिसर्चेस आ चुकी हैं कि ब्रेन एक्टिविटी के लिए फोलिक एसिड की बहुत ज़्यादा और थ्रू आउट लाइफ हमको फोलिक एसिड की मात्रा सफिशेंट हमारी बॉडी में होनी ही चाहिए और हमारे खाने में भरपूर मात्रा में है. मेरे ख्याल से भिंडी सबको पसंद होती है, वेरी रिच इन फोलिक एसिड. कोई भी ग्रीन रीफी जो ग्रीन वेजिटेबल है उसमें दालें हैं भरपूर मात्रा में है, मगर हम उनको ना भाई हमने बर्गर खा लिया अब खाना खाने का मन नहीं है, अब हम आइसक्रीम खाया है, अब हम चाट पकौड़े खाया है. तो बेसिक खाना आपने उस जैसे मैडम ने बहुत राइटली पुटअप करा कि स्नैकिंग के बदले में हम खाना छोड़ देते हैं और खाना छोड़ देते हैं तो न्यूट्रिशन छूट जाता है, वो छूट जाता है तो हमारी प्रॉब्लम, हम उसको वापस नहीं सोच पा रहे हैं कि किससे. तो हम सभी श्रोताओं से और सुन बाकी लोगों से हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं वी बोथ ऑफ अस कि आप इस तरफ जो है ये हम इसीलिए हाईलाइट करने की कोशिश कर रहे हैं कि अपने खाने में को नज़र देखिए उसमें क्या क्या है और जो खाना है और जो शरीर है जो आपका उसी से ही बना हुआ है. जैसे ही वो बैलेंस हुआ आपकी अलर्टनेस देखिए, मेंटल अलर्टनेस, फिजिकल अलर्टनेस सब बढ़ जाएगी आपकी. हाँ, सो ये एक सिंपल एग्जांपल है, यू नो गाड़ी वाहन में अगर आप उसको पेट्रोल देंगे तो ही वो चलेगा. सिमिलरली अगर आप अपने बॉडी को चलाना चाहते हैं तो आपको उसको अच्छी फ्यूल देनी पड़ेगी. मोमेंट यू गिव द गाड़ी अपने बॉडी को अच्छा फ्यूल मतलब अच्छा खाना देंगे तो वो आपकी जो है बॉडी अच्छी चलेगी, चाहे वो मेंटल अलर्टनेस हो चाहे वो फिजिकल अलर्टनेस हो, आप अच्छी तरह काम कर पाएंगे. जैसे ही आपने वो हटा दिया मतलब आप नहीं खाना खा रहे हैं, देर कैन बी टू रीजंस, आप बिल्कुल ही नहीं खा रहे हैं खाना या आप गलत खाने खा रहे हैं, तो हमारी तरफ दोनों तरफ प्रॉब्लम है. देर इज़ वन कम्युनिटी जो बिल्कुल ही नहीं खाना खा रहा है तो उससे डिफिशेंसी हो रही है और उससे आपको मेंटल स्ट्रेस या मेंटल डिस्ट्रेस या मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स हो रही हैं. एंड देर इज़ अनदर कैटेगरी ऑफ पीपल जो कि खाना तो खा रहे हैं लेकिन गलत खाना खा रहे हैं और उससे भी आपको जो है मेंटल डिसऑर्डर्स या मेंटल स्ट्रेस या मेंटल टेंशंस वो ज़्यादा हो रही है. तो ये दोनों चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, बैलेंस रखना है. सो आई थिंक वी कैन जस्ट समराइज बाय सेइंग दैट आज की जो हमारी जो डिस्कशन है इसकी जो की हेल्थ पॉइंट्स हैं, जो की पॉइंट्स हैं, आई थिंक अगर आप इनमें से दो तीन चीज़ें भी अगर आप अपने डेली रूटीन में डालेंगे तो आई थिंक इट विल हेल्प यू इन अ बिग वे टू गेट योर मेंटल हेल्थ इन प्लेस. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इज़ अपने खाने पे ध्यान दीजिए, एक बैलेंस्ड खाना खाइए, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट दिन की शुरुआत अच्छी होनी चाहिए. सो स्टार्ट योर डे राइट विथ अ हेल्दी ब्रेकफास्ट. हमने काफ़ी डिस्कशन किया आज ब्रेकफास्ट के ऊपर, वो बहुत ज़रूरी है. दूसरी प्रॉब्लम है अपने स्नैकिंग पे ध्यान दीजिए. तो स्नैक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि ये आपको एक सस्टेन एनर्जी थ्रू आउट द डे देता है जिससे कि आप मेंटली अलर्ट रहें, फिजिकली आप ज़्यादा अलर्ट रहें, लेकिन क्या स्नैक कर रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है और उसमें हमने आपको वेरियस ऑप्शंस बताए स्नैक्स के जो आप ले सकते हैं. तीसरी चीज़ हाइड्रेशन, जो आजकल हम स्पेशली जो दफ्तर में काम करते हैं एसी रूम में बैठे रहते हैं उसके बारे में हम कम्प्लीटली भूल गए हैं, तो उसके बारे में आप ज़रूर ध्यान रखें. एंड हाइड्रेशन इज़ वेरी वेरी की टू अ गुड मेंटल हेल्थ. यस, थैंक यू वेरी मच. मैं मैडम सामदा का बहुत बहुत स्वागत करने के साथ साथ धन्यवाद करती हूँ, उन्होंने अपने अमूल्य समय में से हमारे NIS के श्रोताओं के लिए और हमारे देखने वालों के लिए समय निकाला और आई थिंक आप लोग सभी कहीं ना कहीं एनरिच हुए हैं और हमेशा ये पॉइंट आपके दिमाग में रहेगा कि हम और अपने आप को कैसे एफिशिएंट बना सकते हैं. बहुत बहुत धन्यवाद सुनने वालों को और देखने वालों को. हिंदुस्तान के हर कोने में नौजवानों के पास
प्रतिभा है, उन्हें अवसर चाहिए। NIOS देता रहा है युवाओं को अवसर आगे बढ़ने का। NIOS से पढ़ने वाले इन युवाओं ने किया है संस्थान को गौरवान्वित। दिव्यांगों ने बन के दिखाया है सबल और आत्मनिर्भर। NIOS के साथ आप भी जुड़िए। NIOS के संग।